नमस्कार। जब भी ऋतु परिवर्तन होता है तो ऋतु परिवर्तन के साथ तमाम तरह की व्याधियां परिवर्तन के साथ सदैव हजारों तरह की बीमारियां आ जाती हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा बीमारी कफ और पित्त के संबंध में हमारे शरीर को बहुत व्याप्त होती है। आयुर्वेद के अनुसार जब भी ऋतु परिवर्तन होता है, नमी की मात्रा बढ़ती है, तो जब नमी की मात्रा बढ़ती है तो सबसे ज़्यादा हमारे श्वसन प्रणाली से संबंधित रोग पैदा होते हैं। इस समय खांसी है, कफ है, जुकाम है, बलगम, इस तरह की जो बीमारियाँ बहुत बीमारियाँ हमारे शरीर में लग जाती हैं, तो उस समय हम अकस्मात बहुत घबराते हैं। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। कफ और बलगम, जुकाम, खांसी के संबंध में हजारों तरह की औषधियाँ हैं जो आपके पास चारों तरफ फैली पड़ी हैं, और हम घरेलू उपचार से भी अपना घर में ही इसका इलाज कर सकते हैं। तो श्वसन तंत्र में जब ज़्यादा बलगम बढ़ जाता है, जुकाम हो जाती है, खांसी हो जाती है, तो इस स्थिति में हमें सबसे पहले करना क्या चाहिए कि हमारे रसोई घर में काली मिर्च होती है, तो काली मिर्च के 10 दाने पीसे नहीं, कूट लें। पीसने मतलब बालू इसको बुरादा मत बनाएं, टुकड़ों में कर लें, और आधा चम्मच घी में तवे पर डाल करके उसको हल्का सा तल लें, भून लें, और भून करके रख लें। 10, 15, 20 दाने आधा चम्मच घी में उसको तल लें, और जब भी भोजन करें, भोजन करने के 15-20 मिनट बाद 1 गिलास गुनगुना पानी पिएं, और पीने के बाद कुछ टुकड़े मुंह में डाल लें उस काली मिर्च के, और धीरे धीरे उसको चूसें। तो जैसे धीरे धीरे चूसेंगे तो चूसने से काफ़ी हमको हमारे जो गले का इन्फेक्शन है, हमारे श्वसन नली का इन्फेक्शन है, वो धीरे धीरे अपने आप ख़त्म होने लगेगा, तो हमें काफ़ी राहत मिलेगी। इसके अलावा और भी तमाम औषधियाँ हैं, जैसे तुलसी पत्र का रस, अदरक का रस, गिलोय रस। अगर इनको सबको शहद में मिला करके चाटा जाए, औले बना करके, आधा चम्मच तुलसी का रस और आधा चम्मच अदरक का रस, आधा चम्मच गिलोय का रस, इन तीनों को मिला करके हल्का सा गुनगुना करके इसमें 1 चम्मच शहद मिला करके सुबह शाम 2 मीटिंग चाटा जाए, तो चाटने से भी हमारे कफ, जुकाम और बलगम संबंधी काफ़ी बीमारियां इससे ठीक हो सकती हैं। ध्यान ये रखें कि एकदम भोजन के तुरंत बाद इन औषधियों का प्रयोग न करें, कम से कम आधे घंटे के बाद, और गुनगुने पानी का दिन में प्रयोग करें इसके साथ। दूसरी बात यह है कि गर्म पानी का भाप जरूरी है, और उस भाप को लेते समय विक्स में लें, बुखारा लें उसका, तो उससे हमारे अंदर जो गर्म भाप जाएगी तो हमारे बलगम को ढीला करेगी, बाहर निकाल देगी, और जो श्वसन संबंधी तमाम इन्फेक्शंस हैं, विषाणु पैदा हो गए हैं, उन जर्म्स को ठीक कर देगी। इसके अलावा भी तमाम औषधियाँ हैं, जैसे गिलोय है, गिलोय रस है, गिलोय सत है, सासर काथ है, सासर सिरप है। ये भी चीज़ें आपको आयुर्वेद में काफ़ी लाभ देती हैं। दूसरे अलावा सरसों का तेल या खड़बिंदु तेल रात में सोते समय हल्का गुनगुना करके 2-2 बूंद अपनी नाक में डालें, तो इससे ही हमारी नासिका से होकर के हमारे आमाशय में जाता है, तो आमाशय में जा करके हमारे इन श्वसन संबंधी आयुर्वेद के हिसाब से कफ और पित्त संबंधी पित्तज और कफज जो बीमारी हो जाती है उसमें बड़ा लाभ देता है। इसके अलावा विटामिन सी भी इन रोगों में काफ़ी मात्रा में हमें लाभदायक हो सकती है। विटामिन सी का प्रमुख स्रोत आंवला होता है, आंवले का चूर्ण है, आंवले का औले है, ये कई चीज़ें आपको दुकान तैयार रेडीमेड मार्केट में मिल जाएंगी। इसके अलावा हल्दी और गर्म पानी, इसका भी अगर हम हल्दी गुनगुने दूध में रात में अगर हम लें और विटामिन सी का प्रयोग करें, गुनगुने पानी से गरारा करें और गुनगुने पानी का सेवन करें, तो इससे काफ़ी रिलीफ मिलता है। एक आपको आयुर्वेद का एक सूत्र आपको और बताते हैं। 100 ग्राम बादाम, उनको खूब अच्छी तरीके से पीस लिया जाए, और 20 ग्राम काली मिर्च, इसको भी अच्छी तरीके से पीस लिया जाए, और पीस करके इसमें 50 ग्राम खंड, पीली चीनी जिसे कहते हैं, या काला गुड़ सूखा, इसको मिला करके रख लिया जाए। 1 चम्मच शाम को गुनगुने हल्दी युक्त दूध में शाम को ले लिया जाए, तो इससे हमारे काफ़ी खांसी, जुकाम, कफ और बलगम में काफ़ी आराम मिलता है। तो हमें जो
तमाम एंटीबायोटिक दवाएं, अंग्रेजी दवाओं का सेवन करके शरीर में साइड इफ़ेक्ट होते हैं उनसे बच जाएंगे। और आयुर्वेदिक औषधियों से कोई साइड इफ़ेक्ट होते नहीं हैं। आप आसानी से घर में ही अपना घरेलू उपचार कर सकते हैं। तो हम ये समझते हैं कि इन दवाएं जो आपको बताई इनसे आप काफ़ी लाभ उठाएंगे और लाभ उठा करके दूसरों को भी प्रेरित करेंगे। हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार। अगले अंक में आपसे मिलते हैं एक नवीन जानकारी के साथ।